So welcome back, and we'll continue the hydrolysis reaction that you started in the last video. And today we'll go for some more hydrolysis. So first is hydrolysis of interhalogen compounds. Keep reading. Hydrolysis of interhalogen compound. Here in this video I'll be taking some mechanism, so that mechanism is mainly for advanced. Okay, here for other students can just remember the outcome of those reactions, that will be sufficient. Okay, so here the interhalogen compounds, I hope sabne padha hai ki the compound between two halogens, fluorine, bromine, iodine. So interhalogen compounds are like we have here, let's say AX, then AX3, then AX5, then AX7. Yahan pe kya tha? A or X. So here the X is more electronegative than A. A is also halogen, X is also halogen. So here electronegativity of A is greater than, X is greater than A. Like it can be let's say ICl, it can be IBr, it can be IF, it can be BrCl, it can be BrF, it can be BrF, it can be ClF, like this. So A is your less electronegative and X is more electronegative. So that is this. Now if we go for the hydrolysis of this, so just see, if we have a hydrolysis, if we have to do its hydrolysis, so we have A, then we have here X. So here the bond is, the electron cloud is shifting here, so this is delta negative, this is delta positive, and here the water is going to attack. Obviously water will attack on the left, more electron deficient jo site us pe attack karega, so it is going to attack here. Okay, so it is going to follow SN2 mechanism. So attack karne pe kya hoga, here when it is going to attack, the X is means single step mein break hoga, we have OH2A, and this bond is going to break here, this bond is going to break here, this is your delta negative, this is delta positive. So after this, here the X will come out, OH2+, so yahan se bhi H plus and plus H plus, H plus isse combine ho jayega, or it is going to form HOA plus HX. So this is the final product that we are going to have. Yahan se H plus, मतलब H2O plus आएगा, H plus बाहर निकलेगा, वो इससे combine हो जाएगा. तो just see, we have BrCl. So if I just write here H2O, so इसमें जैसे delta positive, delta negative, तो OH, तो यहाँ से भी अपना क्या हो जाएगा, shortcut अगर तुम ध्यान रखो, तो OH and H plus, तो H plus attach होगा delta negative वाले side पे, OH attach होगा delta positive वाले side पे, तो HOBr plus HCl. Similarly, you will have here AX3. Let's say AX3, when it is going to react with water. Okay, तो हम लोग ऐसा assume कर सकते हैं कि AX3, तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे एक X था, तो एक OH attach हुआ, तो यहाँ भी तुम assume कर सकते हो, तीन X है, तो तीन OH attach हो जाएगा याद करने के लिए. तो assume, let's say as if here, as if you have got here A OH thrice, this one, and then you have here the H2O is going to come out. याद होगा जब हम लोगों ने किया था कि जेमिनल अल्कोहल्स आर वेरी अनस्टेबल, तो यहाँ पे A से तीन OH अटैच हो गया, तो उसमें से दो OH मिलके H2O बाहर निकलेगा, सो यू आर गोइंग टू हैव H, एक एच बचेगा एच ए ओ टू,
दिस इज द फाइनल प्रोडक्ट विच वी हैव टू कीप इन माइंड, याद करने के लिए अपना, वैसे ही जैसे अपना ए वी हैव ओएच ओएच ओएच, तो दिस विल कम आउट हियर। जेमिनल अल्कोहल्स तो वही कॉन्सेप्ट जो हमने ऑर्गेनिक में किया था वही हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट इज वी हैव हियर AX5H2, तो एज इफ यहाँ पे कि ये फॉर्म करेगा H2O5, तो यहाँ से तुमको दो H2O बाहर निकलेगा, तो दो H2O बाहर निकला, तो आउट ऑफ 5H चार 4H बाहर आ गया, यू गॉट HAO3। एंड सिमिलरली AX5 हाइड्रोलाइसिस विल गिव AOH7, तो यहाँ पे 3H2O बाहर निकलेगा, तो 7 में से 3 वो ऑक्सीजन बाहर आ गया, तो यू विल हैव योर HAO4। तो दिस इज द ओनली इम्पॉर्टेंट प्रोडक्ट दैट यू हैव, ये तुमको दिस इज द ओनली प्रोडक्ट दैट इज इम्पॉर्टेंट दैट यू हैव टू कीप इन माइंड। सो जस्ट सी दिस इज योर पार्शियल हाइड्रोलिसिस, ओके। नेक्स्ट इज सॉरी दिस इज योर हाइड्रोलिसिस ऑफ इंटर हैलोजन, नेक्स्ट इज पार्शियल हाइड्रोलिसिस, लेट्स गो फॉर इट। सो So next give the heading, the partial hydrolysis of, so you have got partial hydrolysis of SiF4 and BF3. Partial hydrolysis means some, let's say out of many molecules, some molecules are getting hydrolyzed and remaining molecules are forming the product, forming another product with the product which has formed due to the hydrolysis of the earlier molecule. Meaning, let me explain it. Let's say if we have SiF4, this reacts with H2O, so it is going to give you SiOH4 plus HF4, okay, so you have here this one. Now after this, now SiF4, this HF combines here, HF here, 4, this is 2, so this combines and it forms here H2 SiF4, complex formation is there, this is complex formation. So the rate of formation of complex is much higher compared to the rate of hydrolysis. तो इससे HF जो form होगा तुरंत वो फिर SiF4 इसे combine करके ये this complex will form. तो rate of formation of complex is much higher than the rate of hydrolysis. Okay. So यहाँ पे क्या हो जाएगा? So if you combine this, the 3 SiF4 plus 2 H2O, that is going to give you SiOH4 plus H2 SiF4. Just see. So just see, out of 3 molecules of SiF4, only one molecule of SiF4 is going to get hydrolyzed. Remaining two molecules are used to form the complex. So this is called partial hydrolysis. कि out of 3 सिर्फ एक ही molecule hydrolyze हो रहा है. Remaining two molecules are not getting hydrolyzed. They are forming the complex. Okay. Similarly, let's say if we have we have here BF3. So BF3 plus H2O, so that gives me BOH thrice plus HF. Balance कर दो, तो this is 3, 3, 3, 6, so this is 3. Now in the next step, the BF3 combines with 3HF to form
basically HBF4. This is plus, this is minus. So again, this is again the, here also the rate of complex formation is higher than the rate of hydrolysis. And if you write the overall reaction, kya ho jayega? So you will have BF3, so ye 3 ho jayega, isko balance kar do, 12, so this is 3. So dekho, to total kya hoga, 4 BF3 plus 3H2O, that gives me BOH thrice plus 3HBF4. So out of 4, only one BF3 is hydrolyzing. The 3 BF3 is going to form the complex here. Just see. So this is the meaning of the hydrolysis here. Okay, partial hydrolysis. Okay. Next is here. Question likho ek. Write a question here. SiCl4 undergoes hydrolysis. SiCl4 undergoes hydrolysis while CCl4 does not undergo hydrolysis under ordinary condition. Explain. SiCl4 undergo hydrolysis while CCl4 does not undergo hydrolysis under ordinary condition. Yahan pe, if you just look at this, we have here SiCl4, so we have here SiCl, and we have again, in the last video I have said this, ke hydrolysis ke liye important kya hai, ki water ka attack hona, water ke paas lone pair hai, to lone pair of water is going to attack. तो कब अटैक करेगा, किस पे अटैक करेगा? इट विल अटैक ऑन द कंपाउंड, ऑन द एटम विच हैज गॉट वैकेंट ऑर्बिटल. सो SiCl4 पे हियर बिटवीन क्लोरीन, बिटवीन सिलिकॉन एंड क्लोरीन, दिस इज इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, दिस इलेक्ट्रॉन रिच. सो हियर वाटर इज गोइंग टू अटैक ऑन द वैकेंट डी ऑर्बिटल ऑफ दिस. तो Cl पे अटैक नहीं करेगा बिकॉज Cl इज डेल्टा नेगेटिव. सो H2O इज गोइंग टू अटैक ऑन द सिलिकॉन, ऑन द वैकेंट डी ऑर्बिटल ऑफ द सिलिकॉन. इस पे अटैक करेगा तो इसके पास वैकेंसी है. इसमें क्या होता है, इसमें इफ यू लुक एट हियर, हियर ऑल्सो दिस इज डेल्टा नेगेटिव, डेल्टा पॉजिटिव. सो हियर ऑल्सो वाटर विल ट्राई टू अटैक ऑन द कार्बन, बट कार्बन के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है. सेकेंड थिंग कोई बोल सकता है, फिर तो हम लोगों ने अल्काइल हैलाइड ऑर्गेनिक में ऐसे बहुत सारे रिएक्शन किए हैं जिसमें न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है. लेट मी टेल यू, लेट्स से इफ वी हैव हियर CH3Cl एंड दिस इज अटैक बाय OH-, तो यहाँ पे उन्होंने क्या किया था, तो यू हैव गॉट यहाँ पे ये Cl बाहर निकलता था OH, इस पे जाके Cl, H, ये H, ऐसा था ये. तो यहां तो हो रहा था, यहां भी तो C के पास वैकेंट ऑर्बिटल नहीं है, फिर यहां पे अटैक कैसे कर रहा था? तो देखो यहां पे दो तीन रीजन है. एक तो बिकॉज ऑफ 3Cl दिस द अप्रोच ऑफ कार्बन हैज बिकम मच मोर क्राउडेड. So that's why H2O is not going to approach there. Second, H2O is a weak nucleophile. So weak nucleophile है, उसको अगर उस पे कार्बन पे अटैक करना है तो उसके लिए उसको अपना जगह बनाना होगा. जगह बनाने के लिए वो जो बैड लिविंग ग्रुप है Cl को उसको पुश करना होगा. तो यहाँ पे OH- was there,
OH माइनस इज अ स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल, तो ये पुश करके सीएल को बाहर निकलता है और अपने लिए जगह बनाता है, दैट इज इंपॉर्टेंट. ओके, सो बिकॉज इन सी सी एल फोर, एक तो कार्बन के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है, यहाँ पे सिलिकन के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है, इसके पास नहीं है. और सेकेंड, एच टू इज अ वीक न्यूक्लियोफाइल, तो जो सी एल को पुश करना चाहिए टू हैव अ ऑर्बिटल वेयर द लोन पेयर ऑफ वाटर कैन स्टे इज नॉट पॉसिबल. इसी को हम लोग इनऑर्गेनिक में, ऑर्गेनिक में तो ये दिस लॉजिक इज वेरी मच करेक्ट, इनऑर्गेनिक में हम लोग एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल के टर्म्स में बोलते हैं हम लोग. ओके, सो दैट वो एक पॉइंट ध्यान में रखना है इनऑर्गेनिक में, इन टर्म्स ऑफ एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल. अपने लिए इनफैक्ट वी हैव सीन कि वी हैव इन एमओटी वी हैव ओनली अप टू द 20, कार्बन नंबर 20 तक ही अपने पास है, उसके बाद नहीं है. सॉरी, कार्बन नंबर नहीं, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 20 तक ही अपने पास है, उसके बाद का नहीं है अपने लिए. तो यहाँ भी हम लोग सी सी एल फोर में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज मोर देन 20, तो उस केस में अपने लिए नहीं है. बट एक रीज़न ध्यान में रखना है कि एक दो बार क्वेश्चन आया हुआ है रीजन में, ठीक है. तो प्लीज राइट द फर्स्ट रीजन, लिखो इसका, व्हाट इज द फर्स्ट रीजन फॉर दिस क्वेश्चन. प्लीज राइट, न्यूक्लियोफिलिक अटैक कैन नॉट टेक प्लेस एट कार्बन एटम. न्यूक्लियोफिलिक अटैक कैन नॉट टेक प्लेस एट द कार्बन एटम बिकॉज ऑफ नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ वैकेंट, नॉन अवेलेबिलिटी बिकॉज ऑफ नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ वैकेंट 2D ऑर्बिटल, नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ वैकेंट 2D ऑर्बिटल इन ब्रैकेट लाइक there is a vacant 3D orbital in silicon, like there is a vacant 3D orbital in silicon. Second reason जो हम लोग यहाँ पे एंटी बॉन्डिंग के टर्म्स में बोलते हैं, तो वो लिखो. सेकेंड रीजन, क्राउडेड सिचुएशन, दिस इज क्राउडेड हाँ, क्राउडेड सिचुएशन ऑफ एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल ऑफ सी सी एल, क्राउडेड सिचुएशन ऑफ एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल ऑफ सी सी एल बॉन्ड एंड न्यूक्लियोफाइल कैन नॉट अप्रोच अप टू दैट. मीनिंग यहां पे देखो, जैसे यही मैंने लिया था जो अपना ऑर्गेनिक में था, तो यहाँ पे हम लोग दिस इज गोइंग टू बी देयर, एंड यहाँ पे जो ट्रांजिशन स्टेट होता है, या ट्रांजिशन हाइब्रिडाइजेशन ऑफ ट्रांजिशन स्टेट इज sp2. ओके, एंड sp2 के कारण हियर यहाँ पे वैकेंट डी और ऑर्बिटल नहीं है, जो हमने पहले हाइड्रोलिसिस में किया उन सबके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल था, इसलिए हाइब्रिडाइजेशन ऑफ ट्रांजिशन स्टेट हैज इंक्रीज्ड, यहाँ पे डिक्रीज होता है. यहाँ पे कार्बन sp3 है, यहाँ पे ये डिक्रीज होकर sp2 होता है, बिकॉज यहाँ पे ऑक्सीजन इज ट्राइंग टू रीच, बिकॉज यहाँ पे बिकॉज ऑफ हाइड्रोजन द एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल ऑफ क्लोरीन इज इजिली कैन बी अप्रोच्ड बाई OH-. इस वाले केस में बिकॉज ऑफ 4Cl द कार्बन, द एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल ऑफ कार्बन इज मोर क्राउडेड हियर, सो दैट्स वाई इट इज नॉट गोइंग टू बी अप्रोच्ड हियर. यहाँ पे अप्रोच होगा, यहाँ पे ट्रांजिशन स्टेट sp2 हो जाएगा, sp3d नहीं हो सकता, बिकॉज सी के पास डी ऑर्बिटल ही नहीं. तो और कोई लिखता है कि ट्रांजिशन स्टेट sp3d हो, दैट इज रॉन्ग. तो ये देखना, ट्रांजिशन स्टेट इज sp2, एंड देन वॉट इज देयर, यू हैव गॉट हियर CH3OH प्लस HCl is, or let's say Cl minus is going to come out. Exactly क्या है यहाँ पे कि transition state, अगर इसकी हम लोग बात करते हैं तो transition state ये we have here this
here, and we have this orbital. It is your pure pz orbital. Okay, so nucleophile here going to approach here, and this is going to, and leaving group lives from here. Leaving group lives from here. So here, so basically क्या है कि nucleophile is OH minus, तो OH minus enters into the antibonding orbital of chlorine. तो यहाँ पे OH minus enters in antibonding orbital of Cl. तो OH minus वहां पे enter होता है. ओके, तो ये एक ध्यान रखना है. ये एंटी बॉन्डिंग वैसे अपने कोर्स में नहीं है, लेकिन एडवांस के लिए ये ध्यान में रखना है. ठीक है, सेकंड यहाँ पे कोई ये भी बोल सकता है कि सिंस, ठीक है, सीएल के पास तो वैकेंट ऑर्बिटल है, तो H2O सीएल पे अटैक कर दे. तो देखो यहाँ पे सीएल के पास वैकेंट ऑर्बिटल है, करेक्ट, तो दिस इज डेल्टा प्लस डेल्टा माइनस. बट यहाँ पे जब H2O इस पे अटैक करने जाएगा, तो बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन ये इसके पास रीच हो ही नहीं पाएगा. तो न्यूक्लियोफिलिक अटैक कैन नॉट टेक प्लेस एट क्लोरीन बिकॉज ऑफ डिफरेंस इन इलेक्ट्रोनेगेटिव बॉन्ड पोलारिटी. ठीक है, बिकॉज ऑफ डिफरेंस इन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, दैट इज बॉन्ड पोलारिटी. क्लियर है? बट वही अगर CCl4 ड्रास्टिक कंडीशन में हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर, तो वही CCl4 इन ड्रास्टिक कंडीशन इट कैन अंडरगो द हाइड्रोलिसिस बाय SN1 मैकेनिज्म. SN1 में किस, पहले Cl प्लस Cl माइनस बाहर निकला, उसने ऑर्बिटल एक वैकेंट ऑर्बिटल क्रिएट किया, उसमें वाटर अटैक किया. तो यहाँ पे लिखो यहाँ पे कि बट CCl4 अंडरगो द पार्शियल हाइड्रोलिसिस अंडर ड्रास्टिक कंडीशन. सो पार्शियल हाइड्रोलिसिस, सो दैट इज इम्पोर्टेंट. देखो यहाँ पे Cl, सो SN1 है, तो SN1 है, तो द फर्स्ट स्टेप इज रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, याद होगा सबको. यू हैव गॉट हियर Cl प्लस Cl माइनस एंड C प्लस Cl3. तो Cl निकला, यू हैव गॉट Cl3 हियर. व्हाट इज देयर, सो वन वैकेंट PZ ऑर्बिटल हैज बीन क्रिएटेड. तो PZ ऑर्बिटल हैज बीन क्रिएटेड. नाउ वाटर विल गो इनटू दिस ऑर्बिटल. सो नाउ वाटर कैन गेट इनटू दिस ऑर्बिटल लोन पेयर. तो ये अटैक करेगा. So you will have Cl3C OHH plus and then H plus bahar nikla. Okay, so it is going to form C OH Cl Cl Cl. Okay, so here this is the whole idea. इसके बाद कोई ऐसे भी कर सकता. इसके बाद क्या होता है, नाउ दीज टू ट्राई टू फॉर्म द फोर मेंबर्ड एच बॉन्डिंग. बट रिमेम्बर यहाँ पे क्या होता है, दिस शिफ्ट्स हियर, दिस गोज आउट एंड वी आर गोइंग टू हैव CO Cl Cl. तो दिस प्रोडक्ट इज गोइंग टू फॉर्म एंड इट इज योर फाइनल प्रोडक्ट इन द पार्शियल हाइड्रोलिसिस. यहाँ पे HCl कम्स आउट. कोई ये भी बोल सकता है कि यहाँ से हम लोग अगर H2O पे अटैक कर दें, तो ऐसा भी हो सकता है एक और H2O, तो OHOH Cl Cl एंड फिर यहाँ से H2O जिमिनल अल्कोहल से अनस्टेबल ये निकलेगा, ये आ जाएगा. लेकिन इस इंटरमीडिएट का कोई प्रूफ नहीं है, वी डोंट हैव प्रूफ ऑफ दिस इंटरमीडिएट. सो दैट्स व्हाई वी डोंट राइट दिस, वी राइट इट हियर. ओके, इसके बाद आफ्टर दिस, अगर इसके बाद हम लोग और हाइड्रोलिसिस किया हम लोगों ने, तो CO Cl2 दिस प्लस वाटर, दिस रेडियली रिएक्ट्स, रेडियली
reacts and it forms CO2 plus HCl. तो इट फॉर्म सीओ टू एन एच सी एल. तो फिर से वैसे ही कोई बोल सकता है कि ओ एच ओ एच सी ओ टू एन एच सी एल इज गोइंग टू फॉर्म यू. ओके, तो ये हम लोगों ने और भी ऑर्गेनिक में भी ऐसा प्रोडक्ट उन्होंने फॉर्म किया है. इफ यू जस्ट लुक एट दिस. ओके, नेक्स्ट इज हाइड्रोलिसिस ऑफ इसी सेम पैटर्न पे हाइड्रोलिसिस ऑफ एन एफ थ्री NCl3. So let's see. So hydrolysis of, give the heading, hydrolysis of NF3. So let's see here. NF3 mein kya ho jayega? We have here N So yahan pe kya hoga? We have here water is going to अटैक हियर. बट वाटर कहाँ पे अटैक करेगा? इसके पास देयर इज नो 2D वैकेंट ऑर्बिटल. वैकेंट ऑर्बिटल है नहीं, इसके पास भी वैकेंट ऑर्बिटल है नहीं, तो किसी पे ये अटैक नहीं कर पाएगा. नो वैकेंट ऑर्बिटल. और F माइनस, और कोई अगर बोले कि फिर जैसे CCl4 का वो कि CCl4 इन ड्रास्टिक कंडीशन गिव्स SN1 मैकेनिज्म से, कि पहले Cl माइनस बाहर निकला तो वैकेंसी क्रिएट हो, वैकेंट ऑर्बिटल. तो ऐसे यहाँ भी कर सकते हैं क्या? तो यहाँ पे Cl F माइनस इज नॉट अ वेरी गुड लिविंग ग्रुप. सो इन ड्रास्टिक कंडीशन इट कैन बी पॉसिबल, बट इन नॉर्मल कंडीशन F माइनस कैनॉट कम आउट इजिली. ओके, सो इन नॉर्मल कंडीशन देर इज नो हाइड्रोलिसिस हियर. इन नॉर्मल कंडीशन देर इज नो हाइड्रोलिसिस हियर. But in drastic condition, it can follow the same mechanism as we have done for CCl4. That SN1 mechanism se F minus bahar nikla, but that is a bad leaving group. So we need a drastic condition for that. Okay. So here NF3. So again in drastic condition mein same method se tum. यहाँ से this bond F minus bar nikla, so you have got here N, you are going to have here F and there is vacant orbital here PZ. So water is going to attack here. Okay, and फिर O पे H plus आ जाएगा, फिर minus H plus बाहर आएगा. मैं एक ही step में मैं लिख रहा हूँ, तो that is F2N OH. ओके, तो फिर से यहाँ पे दो F2 है, जैसे कि CCl4 में हुआ था, तो वैसे हम लोग सेम यहाँ पे भी हम कर सकते हैं कि 2H2O से माइनस HF, फिर यहाँ पे बाहर निकला तो N OH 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 एंड यहाँ पे फिर लाइक जेमिनल अल्कोहल्स आर अनस्टेबल, तो सेम मेथड वी कैन फॉलो एंड वी कैन हियर राइट. इसको ऐसे लिख दो N OH thrice, तो माइनस एच टू ओ, सो यू विल हैव हियर N N O2H. देखो तो यू आर गोइंग टू हैव, इसको अगर ऐसे लिख दिया मैंने N O2H. ओके, इसको NO2H ऐसा हो जाएगा. और ये दिस इज गोइंग टू पॉलीमराइज, मीन्स इसके दो मॉलिक्यूल्स आपस में मिलके, ओके, द वाटर कम्स आउट एंड यू आर गोइंग टू गेट हियर. तो N2O3 दिस इज गोइंग टू फॉर्म. ओके, सो फाइनल प्रोडक्ट क्या हो गया? तो NF3 दिस प्लस H2O That gives you N2O3 plus HF. This is your final product here. Okay. So in drastic condition mein, we have this is your final product here. In drastic condition, that is
इम्पॉर्टेंट. सो SN रिएक्शन में, सो जो भी हमने अभी तक एग्जांपल्स किया, ऑल एग्जांपल्स इंक्लूड द SN रिएक्शन, मैकेनिज्म द न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. देर आर सम कंपाउंड्स वेयर वी हैव गॉट एडिशन रिएक्शन, मीन्स इन हाइड्रोलिसिस वी फॉलो द एडिशन मैकेनिज्म. उसको देख लेते हैं हम लोग. तो एडिशन मैकेनिज्म, तो अभी जो हमने लास्ट वीडियो और अभी जो किया, दैट इज न्यूक्लियोफिलिक मैकेनिज्म फॉलो किया. नाउ विल गो फॉर हाइड्रोलिसिस में द एडिशन मैकेनिज्म. तो गिव द हेडिंग एग्जांपल्स ऑफ एडिशन मैकेनिज्म. तो हाइड्रोलिसिस के अंदर ही एग्जांपल्स ऑफ एडिशन मैकेनिज्म, एग्जांपल्स ऑफ एडिशन मैकेनिज्म. ऑलरेडी इफ आई आस्क यू, अगर मैंने SO3 को हाइड्रोलाइज किया, तो अगेन सबको याद होगा SO3, SO2, CO2, N2O5, इन सब के हाइड्रोलिसिस से क्या फॉर्म होते हैं, उन्होंने किया हुआ है. तो SO3 के हाइड्रोलिसिस से H2SO4 फॉर्म होता है, SO2 के हाइड्रोलिसिस से H2SO2 फॉर्म, H2SO3 फॉर्म होता है, CO2 के हाइड्रोलिसिस से कार्बोनिक एसिड फॉर्म होता है. तो ये सब उन्होंने किया, बट वी आर जस्ट लुकिंग एट द मैकेनिज्म. ओके, तो जस्ट देखो, तो यहाँ पे SO3 यू हैव, तो SO3 दिस प्लस H2O, तो देखो इसके पास, S के पास वैकेंट ऑर्बिटल है, तो वैकेंट 3D ऑर्बिटल इज देयर. तो वैकेंट 3D ऑर्बिटल, तो ये उसमें अटैक करता है. ओके, एंड एट द सेम टाइम ये फिर इधर शिफ्ट हुआ, जो हम लोगों ने किया हुआ है. एंड यू आर गोइंग टू हैव, और ऐसा मैकेनिज्म हम लोगों ने किया हुआ है, ठीक है. तो दिस इज ओ एच एच प्लस एंड दिस इज ओ माइनस, एंड देन एच प्लस, ये H प्लस निकल के यहाँ पे लेके आ जाओ, दैट इज ओ ओ ओ एच ओ एच. सो दिस इज योर एच टू एस ओ फोर. जस्ट सी, दिस इज योर एडिशन मैकेनिज्म, बिकॉज कोई भी ग्रुप बाहर नहीं निकला है, तो इट्स एलिमिनेशन नहीं, सिर्फ एडिशन के उन्होंने एक नया ग्रुप अटैच किया. तो दिस एच टू एस ओ फोर इज देयर. द सेम वे एस ओ टू को तुमने किया, एस ओ टू को किया एच टू ओ, तो बाई सेम मैकेनिज्म ये फिर यहां पे आएगा, एंड यू आर गोइंग टू हैव एंड देन एच प्लस कम्स हियर, सो यू विल हैव हियर एच टू एस ओ थ्री. दिस अगेन अ एडिशन मैकेनिज्म. तो सिमिलरली यू हैव गॉट CO2. CO2 में अगेन हम लोगों ने इसमें किया था, ऑर्गेनिक में हम लोगों ने क्या किया था, ये यहाँ पे अटैक करता है, ये शिफ्ट होता है. ओके, एंड यू हैव हियर, तो सेम वे वी हैव गॉट एच एच ओ माइनस, एंड देन अगेन दिस एच प्लस, सो यू हैव गॉट सी एच टू सी ओ थ्री. यहाँ पे हम लोग क्या बोलते हैं कि पाई एंटी बॉन्डिंग इज वैकेंट. यहाँ पे जो अटैक कर रहा है, इनऑर्गेनिक में हम लोग एच टू को अटैक तभी कराते हैं जब वैकेंसी हो, जैसे इसमें 3D वैकेंसी है. यहाँ पे भी से कि पाई स्टार एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल इज वैकेंट. तो वी से लाइक दिस, ऑल्दो ऑर्गेनिक में हम लोगों ने ये फॉलो नहीं किया, ऑर्गेनिक में जस्ट अटैक करो रिएक्शन हो जाएगा. दिस इज एडिशन रिएक्शन कि वेयर व्हेनेवर वी हैव पाई बॉन्ड इज अ वीक बॉन्ड, तो वो शिफ्ट हो जाएगा, तो वो शिफ्ट होते ही वैकेंसी क्रिएट होगा और ये उस पर जाके अटैच हो जाएगा. इनऑर्गेनिक में ये ध्यान में रखना है कि पाई एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल इज वैकेंट, और इसको हम डायरेक्टली, क्योंकि क्वेश्चन में ऑप्शन में आया हुआ, इसलिए मैं ये लिख के दे रहा हूँ, ऑप्शन में आया हुआ है, तो ये ध्यान में रखना है. इसमें CCl4 में वहां भी पाई एंटी बॉन्डिंग, पाई मतलब जो एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल है पाई, दैट इज वैकेंट. ओके, सो ये ध्यान में रखना है. तो दिस इज योर
some more reactions are there of hydrolysis which is following certain kind of mechanism like elimination, addition elimination mechanism. So that we'll do in the next video. Thank you.